नमस्ते भारत। तो आज हम बात करेंगे कफ के लिए कॉमनली यूज होने वाली कुछ फेमस और इफ़ेक्टिव मेडिसिन के बारे में। तो आज हम कफ सिरप्स के बारे में जानेंगे। फर्स्ट आता है बेनाड्राइल। ये एक बहुत ही पॉपुलर कफ सिरप है जो ड्राई और एलर्जी कफ के लिए यूज होता है। सेकंड पे आता है कोरेक्स। ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जो ड्राई और प्रोडक्टिव दोनों कफ के लिए यूज होता है। थर्ड पे आता है थर्स क्यूडी। ये सिरप स्पेशली ड्राई कफ के लिए रिकमेंडेड है। तो ये थी कुछ कॉमनली यूज होने वाली कफ सिरप्स। लेकिन याद रहे, कोई भी मेडिसिन सिरप लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।